दोस्तों हम सभी लोग मोबाइल यूज करते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों को मोबाइल का साउंड धीरे धीरे क्या हो जाता है, कम हो जाता है। जैसे जैसे हम लोग का मोबाइल पुराना होता जाता है वैसे वैसे हम लोग के मोबाइल का साउंड कम होने लगता है, जिसके कारण हम लोग अपने मोबाइल के अंदर कोई भी वीडियो या ऑडियो सुनते हैं या फिर देखते हैं ना, तो काफी ज्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ता है। कुछ भी नहीं सुनाई पड़ता रहता है, जिसके कारण काफी लोग हम लोगों को हंसते भी है कि आपके मोबाइल का साउंड बिल्कुल ही कम है। तो अगर आप लोग के मोबाइल का साउंड बिल्कुल ही कम है और आप अपने मोबाइल के साउंड को काफी ज्यादा इंक्रीज करना चाहते हैं, यानी कि बढ़ाना चाहते हैं, तो आप बहुत ही आसानी से मेरे इस वीडियो को देखकर अपने मोबाइल के साउंड को बढ़ा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पर नया है तो आप सबसे पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं टेक्निकल वीडियो लेकर इस चैनल पर आते रहता हूँ। तो चलिए अब प्ले स्टोर को ओपन करते हैं और यहाँ से हम लोगों को अपने मोबाइल के अंदर एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। साउंड बूस्टर जैसे ही लिखकर सर्च कीजिएगा ना, तो यहाँ पर साउंड बूस्टर से संबंधित बहुत सारे एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा। पर बहुत सारे एप्लीकेशन ऐसे भी है यहाँ पर जो सही ढंग से काम नहीं करता है। तो हम लोगों को याद रखना है, जो डबल प्लस वाला जो एप्लीकेशन होगा ना, तो इसी एप्लीकेशन को हम लोग को अपने मोबाइल के अंदर इंस्टॉल करना है, क्योंकि इसी एप्लीकेशन के थ्रू हम लोग अपने मोबाइल के साउंड को इंक्रीज कर सकते हैं। तो मैं पहले से इंस्टॉल करके रखे हुआ हूँ, तो आप लोग इस एप्लीकेशन को फटाफट अपने मोबाइल के अंदर इंस्टॉल कर लीजिए। दोस्तों इस एप्लीकेशन को 4.5 का रेटिंग भी मिला हुआ है और इसको 1M लोगों ने डाउनलोड भी किए हुआ है। तो ये काफी अच्छा एप्लीकेशन है। तो चलिए अब ओपन पर क्लिक करते हैं। जैसे ही ओपन पर क्लिक करेंगे ना, तो हम लोग से अलाउ परमिशन मांगेगा, तो हम लोग क्या करना है, अलाउ परमिशन दे देना है। देन इसके बाद हम लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। दोस्तों हम लोग के अपने मोबाइल के साउंड को इंक्रीज करने के लिए यहाँ पर 4 ऑप्शन दिए हुआ है, 125%, 150%, 175% और मैक्सिमम है। सबसे पहले आप लोग अपने मोबाइल को 125% पर सेट कीजिएगा और अपने मोबाइल के साउंड को चेक कीजिएगा कि आपके मोबाइल का साउंड बढ़ा है या नहीं। अगर आपको संतुष्टि न मिले तो 150% वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे ही 150% वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिएगा ना और आप अपने मोबाइल के साउंड को चेक कीजिएगा, आपके मोबाइल का साउंड 50% बढ़ चुका होगा। अगर आपको लगेगा फिर भी मेरे मोबाइल का साउंड थोड़ा कम है, तो आपको क्या करना है, 175% वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिएगा। आप मैक्सिमम भी कर सकते हैं, लेकिन हो सकता है मैक्सिमम से आपके मोबाइल का स्पीकर कहीं खराब न हो जाए। तो आप लोगों को क्या करना है, 175% वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके रखिएगा। जैसे ही 175% वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके रखिएगा ना और आप अपने मोबाइल के साउंड को चेक कीजिएगा, आपके मोबाइल का साउंड बिल्कुल डीजे की तरह बढ़ जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग अपने मोबाइल के साउंड को इंक्रीज कर सकते हैं। आई होप दोस्तों कि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्त लोगों के पास जरूर शेयर कर दीजिएगा, ताकि वो भी इस ट्रिक को सीख सके और अपने मोबाइल के साउंड को काफी ज्यादा इंक्रीज कर सके। फिर से मिलेंगे नए टेक्निकल वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।